ये रिश्ता क्या कहलाता है। बड़े पापा, आपको पता है, मुझे पता ही नहीं था कि आपकी बड़ी को फुटबॉल के अलावा भी किसी और चीज में इंटरेस्ट है। मैंने तो वैसे कसौली में कभी गाना नहीं गाया, लेकिन मेरा मन हमेशा कहता था कि मेरा बेटा ना गाना गाए, मैं उसे सुनना चाहती थी और उससे